दोस्तों, क्या आपने सुना है कि फ्रिज की भी सर्विस होती है? अगर नहीं सुना है तो आप देख लीजिएगा, और सुना है तो आपने बिल्कुल सही सुना है। तो पहली इसमें कंप्लेन है, इसका जो फ़ैन है आप देख सकते हो कितना साउंड कर रहा था, और जैसे ही हमने जैक निकाला साउंड इसका बंद हो गया। लेकिन फ़ैन को हम बंद नहीं कर सकते क्योंकि इसके थ्रू हमारी कंडेंसिंग होती है। उसके बाद में हम कुछ इस तरीके से इसको निकाल लेंगे और नया फ़ैन लगा कर के चेक करेंगे, तो आप देख सकते हो एकदम ये साइलेंट चल रहा है, और पुराना फ़ैन कितनी आवाज़ कर रहा था। अब हम इसके कनेक्शन को निकाल देंगे, कंप्रेसर वाले को, और कनेक्टर को निकाल करके कुछ इस तरीके से पॉलीथीन में पैक कर देंगे। पैक करने के बाद में अब हम अपनी जेट मशीन से इसको अच्छे से क्लीन कर लेंगे। आप देख सकते हो बहुत सारी गंदगी निकल रही है इसमें, जिस तरीके से एसी के आउटडोर में से निकलती है, आप देख सकते हो। और इस तरीके की गंदगी तो आउटडोर में से भी नहीं निकलती जिस तरीके की इसमें से निकली है। क्लीनिंग हमने अच्छे से कर दी है। फ़ैन को भी हम अच्छे से फिक्स कर देंगे। हिटाची का 4 डोर इन्वर्टर मॉडल फ्रिज है ये। इसका हम बैक कवर अच्छे से कसने के बाद में अब आप देख सकते हो फ्रिज ये मचल रहा है फिर से कूलिंग करने के लिए।